रुको रुको, क्या आपकी बाइक में भी ऐसी आवाज़ आ रही है? आज हम आपको बताएंगे A to Z कि इस आवाज़ को कैसे ख़त्म करें। तो पूरी की पूरी वीडियो देखो। तो सबसे पहले सीट ओपन करी। तो भाई सबसे पहले आपको ये वाला नट खोलना है, ठीक है। ये वाला नट 10 और 11 की चाबी से खुल जाएगा बिल्कुल इजीली। और खोल के फिर इसको इस टाइप से निकालना बिल्कुल आराम से, ताकि इसकी चूड़ियाँ ना मर जाए। फिर उसके बाद आपको दो, जो ये एक तो ये वाला नट और एक इसके नीचे होता है, ये वाला आपको पेचकस से ओपन करने हैं। इस तरीके से आपको निकालना है। ये बिल्कुल आराम से निकालना है ताकि ये कोई टूट वगैरह ना जाए। ये देखो दोस्तों, गंदगी कितनी हो रखी इसके अंदर। जो कट कट की आवाज़ जो आपको शुरू में सुनाई थी ना, वो सब इसी के अंदर से आ रही है। ये देखो, मतलब ये नॉइज़ देखो, सारी की सारी इस गंदगी की वजह से ये नॉइज़ आ रही है। तो इसको ठीक करने के लिए भाई पूरा का पूरा ना इसको क्लीन करना पड़ेगा। जो ये सलग जम रखी है ना, इसको पूरा पूरा क्लीन करना पड़ेगा। तो मतलब क्लीन करने के लिए एक तो ये वाला पार्ट हटाना पड़ेगा, जो मतलब ये जो पूरा का पूरा जो चैन कवर है ना, ये पूरा हटाना पड़ेगा, तभी मतलब डीप क्लीन हो सकती है। आप वैसे नॉर्मल क्लीन भी कर सकते हो। मतलब नॉर्मल क्लीन में जैसे कि बस ये वाला हिस्सा साफ़ कर दिया और ये कर दिया और ये पीछे का ये साफ़ कर दिया, बस। आज हम करेंगे बिल्कुल डीप क्लीन। तो इसके लिए हम ये हटाएंगे। तो ये हटाने के लिए एक तो ये वाला नट खुलेगा, ये वाला, और एक ये वाला खुलेगा, और एक आता है इसके पीछे। ये देखो, ये बिल्कुल हिडन है। ये भाई बिल्कुल आपको आराम से हटाना है। ये वाला पार्ट खोलने के लिए एक ये वाला नट और एक ये वाला, और एक यहाँ से खुलेगा और एक यहाँ से खुलेगा। अब ये सारे के सारे पार्ट निकाल लिए हैं। अब करते हैं चैन की सफाई। तो भाई ये हमने लिया डीजल से साफ करेंगे। आप देख सकते हो चैन की कितनी हालत ख़राब हो रखी है। जो शुरू में आवाज़ आपने सुनी थी, वो इसी वजह से आ रही है। अगर हम इसको साफ़ नहीं करेंगे तो ये चैन टूट भी सकती है। ये देखो कितना ज़्यादा ब्लैक निकल गया है। अभी तो हमको सिर्फ 10 मिनट हुए हैं साफ़ करते करते। अभी आप और देखना कि कितना ज़्यादा इसके अंदर से निकलेगा। अगर हम इसको प्रॉपर साफ़ नहीं करेंगे ना, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी। ये देखो भाई, नीचे देखो एक बार कितनी ज़्यादा मतलब इसके अंदर ब्लैक मतलब जो स्लज बोलते हैं ये निकला है। और हमने चैन कर दी बिल्कुल साफ़।
इसको कम से कम भाई आधा घंटा लग गया साफ़ करने को, और ये अब भी साफ़ नहीं हुई अच्छी तरह से। ये देखो एक बार, ये देखो कितना वाइट निकल गया है ये। और ये शुरू में अपन ने जब साफ़ करना स्टार्ट किया था, जब कितना मतलब कितना ब्लैक हो रखा था भाई। अगर चैन को साफ़ नहीं करेंगे तो भाई चैन की जो लाइफ है वो भी कम होएगी, और जो ये है ये भी ख़त्म हो जाएगा, और ये वाला भी ख़त्म हो जाएगा बिल्कुल। ये मतलब ये देखो कपड़े की हालत देखो, मतलब पूरी साफ़ करने के बाद भी मतलब ऐसा है भाई। ये क्लीन करने के जस्ट बाद की है, अभी फ़िलहाल लुब्रिकेंट नहीं डाला इसके अंदर। और अब हम इसके अंदर लुब्रिकेंट डाल देंगे। ये भाई थोड़ी सी सेफ्टी के लिए है, ताकि मतलब जो साफ़ करिए वो ख़राब ना हो बस। ये है भाई लुब्रिकेंट अपना। तो भाई यहाँ से करते हैं लुब्रिकेट, यहाँ से करते तो टायर पे जाने का खतरा रहता है, और टायर पे जाएगा फिर गंदगी जमेगी, आपको फिर सर्विस करनी पड़ेगी। इसलिए जब भी लुब्रिकेट करो याद रखो आगे से करो हमेशा। ये भाई नॉइस देखो इसके अंदर, जो शुरू में जो आ रही थी वो तब की, और अब दिन रात का फर्क है भाई। ये भाई डीप क्लीन करने के बाद थोड़ा सा है ना ठीक से मतलब लुब्रिकेंट डाल देना इसके अंदर। भाई पीछे से ना बहुत ही मतलब थोड़ा लुब्रिकेंट डालना रहेगा, क्योंकि अगर थोड़ा सा अगर ज़्यादा डाल देंगे ना तो ये जो ये वाला पार्ट है ना, ये पूरा का पूरा ना इससे ख़राब हो जाएगा। तो मतलब यहाँ से ना पीछे से बहुत थोड़ा सा ही डालो, ज़्यादा डालने की ज़रूरत है ही नहीं, जितना हो सके उतना थोड़ा बहुत आगे ही डालो। अब भाई ये बिल्कुल फाइनल पार्ट है। अब इसके बाद पूरा का पूरा डीप क्लीन हो गया है। अब एक प्रोसेस और करनी है बस थोड़ी सी। अब तो देखो ये पूरी खुल रखी है, ठीक है। एक बार हम बाइक स्टार्ट करके फुल थ्रोटल दे देंगे, ताकि जो एक्स्ट्रा जो ऑयल रहेगा ना वो निकल जाएगा। ये फाइनल वो आवाज़ सुनो इसकी, आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई है। ये देखो भाई साफ़ करने के बाद जो फालतू था वो सारा का सारा इसके अंदर निकल गया है। ये हो गई अब कंप्लीट साफ़। अब करते हैं इसके पार्ट्स असेंबल। अगर आपने भाई ये वाला भी अगर पार्ट आपने हटा दिया ना, तो सबसे पहले आप ये वाला छोटा पार्ट लगाओ। ये भाई फाइनल पार्ट। अब आप खुद देख सकते हो पहले की आवाज़ में और अब की आवाज़ में कितना ज़्यादा डिफरेंस है।